आए थे चाय बनाने मुंबई रोड। ये गैरेज है, हम और कन्हई चौधरी। ये ताला का चाय बनाने आए थे। ये ताला का चाबी गुम हो गया था क्योंकि ये ताला खुलेगा नहीं, तो इसमें तो और कोई ताला मरा नहीं सकेगा, इसीलिए फ़ोन किए थे तो आए थे। ये चाय बनाए हैं। खोल देंगे। हाँ खुल गया। डबल लॉक ताला देखिए। ये आए थे चाय बनाने। इसमें थोड़ा मोबिल डाल दीजिए, ठीक है। पूरा जंग लगा हुआ है। दो बनाया तो? हाँ, 2 चाय बनाए। इसका दोनों चाबी रह गया, एक भी चाबी। और दरवान का गाँव मर गया, कहाँ फेंक देता, कहाँ जा पी के लड़ा, कुछ नहीं पता चलता। चलिए थोड़ा ऊपर चलिए, पैसा लेते। हम लोग बाइक, कार, अलमारी, ट्रक, हर चीज़ का चाय बनाते हैं। यहाँ आते हैं तो सब ट्रक का पार्किंग है, यहाँ पर ट्रक व्रक का चाय बनाने के लिए आते हैं। कोई भी गाड़ी अगर गुम हो जाए, ठीक है, पैसा लेकर। ठीक है।